Hello children, how are you all? I hope you all are fine. Today we shall continue chapter 1 Sound of Vowels. बच्चों लास्ट वीडियो में हमने साउंड ऑफ वोवेल ए और साउंड ऑफ वोवेल ई के बारे में पढ़ा था। आज हम साउंड ऑफ वोवेल आई के बारे में पढ़ेंगे। लेट्स स्टार्ट। टिम हिट द टिन। टिम ने किसको हिट किया? टिन को। तो बच्चों आप यहाँ देख सकते हैं इन TIM आई वोवल है आपका, तो अकॉर्डिंगली TIM साउंड करेगा टिम, और HIT में आई आपका वोवल है तो HIT साउंड करेगा हिट, एंड TIN में आई आपका वोवल है सो TIN साउंड करेगा टिन। Likewise, read the following words: SIP sip, LIP lip, HIP hip, DIP dip, and TIP tip. DIG dig, FIG fig, PIG pig, BIG big, and WIG wig. Next, SIT sit, BIT bit, LIT lit, PIT pit, FIT fit. Next, FILL fill, MILL mill, PILL pill, BILL bill, and ILL ill. सो बच्चों इस तरीके से साउंड करता है आपका वोवेल आई। नाउ यू ऑल हैव टू रीड दीज वर्ड्स अलाउड। नाउ आज हमने पढ़ा साउंड ऑफ वोवेल आई, कल हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ वोवेल ओ। थैंक यू।